एक जंगल के सभी पक्षी एक खतरनाक सांप से बहुत परेशान थे। वह सांप सभी पक्षियों के सारे अंडे खा जाता था और इससे वो बड़े ही दुखी रहते थे कि किस तरह से इस समस्या से छुटकारा पाया जाए। एक तोते के तो सारे ही अंडे वो खा गया और वह भी बहुत परेशान था। सभी एक दिन मीटिंग करते हैं और सोचते हैं कि क्या करें। एक पक्षी के पास कुछ जादुई शक्ति होती है, वो अपनी चोंच को बहुत लंबा कर सकता है। सभी पक्षी उससे कहते हैं कि तुम उस सांप को मारो, लेकिन पहले तो वह हिम्मत नहीं करता कि मैं तो बहुत कमज़ोर हूँ, मैं कैसे सांप को मार सकता हूँ। लेकिन जब सभी उसकी हिम्मत बंधाते हैं तो वह उस सांप को अपनी चोंच लंबी करके मार डालता है। सारा खेल ही हिम्मत का है।